दोस्तों ये है Vivo X280। तो इसका साउंड कैसा है, बहुत सारे लोगों का मन में क्वेरी रहता है। तो पहले मैं इसका रिंगटोन जो है वो सुनाऊंगा, उसके बाद कुछ सैम्पल ऑडियो सुनाऊंगा। तो उसके लिए देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन में जैसे जाओगे तो ये जो मीडिया साउंड है ऐसा कुछ मिलते हैं। देख सकते हैं इनकमिंग कॉल रिंगटोन्स। अगर जाओगे तो अगर आप इधर इनकमिंग कॉल में जाओगे तो देख सकते हैं ये सब साउंड है। ये होता है फुल साउंड। ये होता है इधर वाला जो Vivo का ऑफिशियल साउंड है। ये होता है Vivo का और एक साउंड जो भी लाइफस्टाइल। एक एक ब्रांड का एक एक अलग सा साउंड होता है ना, तो काफ़ी लाउड है। तो इसका दोनों साइड स्पीकर मिल जाता है, डुअल स्पीकर। तो साउंड तो काफ़ी लाउड है। आपको सुना दिया रिंगटोन्स। अभी मैं कुछ म्यूजिक सुनाऊंगा जो नो कॉपीराइट म्यूजिक होगा। दूर से ऐसा कुछ सुनते हैं, काफ़ी लाउड है और बेस बहुत है इसका स्पीकर में। तो आपको जैसे सुनाया है, इसका बेस बहुत ही अच्छा है, सुनने में आपको अच्छा लगेगा। एकदम नैरो सा टेबल वाला साउंड नहीं है। बेस भी इसमें है, तो बेस भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बीट्स पे बहुत अच्छा बेस देता है। हाँ, ऐसा होम थिएटर बेस जैसा नहीं है, लेकिन स्मार्टफोन में एक अच्छा वाला स्मार्टफोन में जैसा होना चाहिए। और देख सकते हो साउंड में से आपको साउंड इफेक्ट एंड क्वालिटी मिल जाता है। जो सुपर ऑडियो भी आपको मिल जाता है। सुपर ऑडियो आप इसको जो बहुत सारा मोड का अनुसार सिलेक्ट कर सकते हो। आपको ऑडियो सुपर रेजोल्यूशन मिल जाता है जो लो क्वालिटी ऑडियो को हाई क्वालिटी में बदल देता है अगर आप ऑन करके रखते हो। तो ऐप के अनुसार, बहुत सारे ऐप के अनुसार ये साउंड भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। तो इसका साउंड जो है चाहे रिंगटोन हो या फिर नॉर्मल म्यूजिक हो, काफ़ी लाउड है इसका।